अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आप तमाम भाइयों का भाई मिर्ज़ा हुसैन बेग फ़्रॉम ललियानी मुसाबाद। सबसे पहले दरूद व सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। एक दफ़ा फिर से आपका भाई आपकी खिदमत में बहुत अच्छी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके हाज़िर हुआ है। अच्छा, हमारी मार्केट में ये एक सैरोलिन नाम से एक प्रोडक्ट आ रही है। इसका आम तौर पर खांसी से निजात पाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये सांस की नालियों से बलगम निकालने में मदद करता है, बलगम को पतला करके सांस लेने में मदद देता है, आसानी पैदा करके नाक की बंदिश से निजात देता है। हाँ, मगर दमे का इलाज मुमकिन नहीं, लेकिन ये दमे की शिद्दत कम करके सांस की नालियों को खोल कर खांसी से निजात देता है। इसका आम तौर पर इस्तेमाल नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, गले की दर्द, सोरिश के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसका तरीका इस्तेमाल बड़ों के लिए 1 से 2 चम्मच हर 4 घंटे के बाद, 7 से 12 साल के बच्चों के लिए 1 से 1.5 चम्मच हर 4 घंटे बाद, और 1 से 2 साल की उम्र के बच्चों के लिए आधा चम्मच से लेके चम्मच का चौथा हिस्सा हर घंटे बाद इस्तेमाल करने से इंशाअल्लाह अल्लाह आपको मुकम्मल तौर पर सेहत याबी अता करेगा। आप तमाम भाइयों से दरख्वास्त है, चैनल को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें। आप तमाम भाइयों की मोहब्बतों का शुक्रिया। जज़ाकल्लाह खैरा।